इसका कारण नरेंद्र मोदी है। इसका कारण कौन है मैं बताऊंगा। मैं जा रहा हूँ दोस्त के बहन के शादी में। स्टेशन आ गया। बहुत देर वेट करने के बाद ट्रेन अपने निर्धारित समय से 45 मिनट लेट आया है। हमारे यहाँ ऐसा ही होता है। मुझे एक और ट्रेन चेंज करना था। ट्रेन से उतर गया क्योंकि मुझे एक और ट्रेन चेंज करना है। एक और टिकट ले लिया। थोड़ा देर वेट करने के बाद ट्रेन आ गया। देखते हैं सीट मिलता है कि नहीं। बहुत ही ज्यादा भीड़ है। बहुत देर खड़ा होने के बाद दो आंटी कब से बर्दाश्त करते करते लड़ाई कर ही दी है। 10 मिनट रिसर्च करने के बाद पता चला कि एक अंकल छोटे बच्चे को नहीं बैठा रहे थे, इसलिए दो औरत हाथापाई पे उतर आए। लड़ाई देखने के बाद अपना स्टेशन पर उतर गया। दोस्त पहले से पहुंच गया था स्टेशन पर। इसका पार्ट 2 मिस मत करना। सब्सक्राइब कर लो।